चुपचाप पड़ो अपना आराम से, बाकी मैं संभाल लूँगा। लहसुन में मिला दिया ना तुमने? टमाटर खराब नहीं किए थे क्या? हाँ ये ठीक है। चावल भिगो दिए? अरे यार चावल मैंने तुम्हें कहा था पहले भिगोना। क्या करूँ, ये भी तो तुम्हें पहले चाहिए ना, इससे तुम्हारा काम शुरू होगा, हर चीज ही पहले चाहिए। मैंने तुमसे कहा था पहले भिगो दो ना, तो चावल भिगोना, तुमने चावल भिगोए, टमाटर पहले काट दिए। तो अपना दिमाग क्यों चलाती हो? 1 घंटा भीगते हैं चावल। चलो क्या कर सकते हैं। क्या लेना है, 3 कप 4 कप? 3 कप 3 कप तो बहुत है। याद दिलाना काली मिर्च चाहिए, ठीक है? और दालचीनी का पत्ता भी।
आओ दो दिन से। काट दी तुमने, काटो तो सही। वो अच्छा है छोटे खराब। बाल उसने काट दिया कि बाल को अच्छे लगते हैं। बाजू सारे डाल दो। बाल सारे डालना। तो 4 कप ले लिए तो 3 कप क्यों लिए? चावल बड़ा 3 कप तो फौरन ही खत्म हो गया। चावल का गोश्त ज़्यादा बहुत ज़्यादा नहीं है। चावल तो खाए जाते हैं ना। काम तो बढ़ा दो। कभी खा रहे सुबह। वैसे भी उसमें अब एक ही कप फायदा नहीं होता। चावल भी लाने यार, चावल देते भी नहीं। वो वाले चावल में तो शुरू सुविधा भी पड़ रही है। हमारी भी है। हो जाएंगे ना, क्या? हो जाएंगे ना दो। बच्चे में कुछ भी नहीं, इतना जल्दी दो चाहिए होगी। पक जाएगी। चिकन दे देना, धो ली गई है। हाँ। दे दो ना, दे दो चिकन।